इस 25,000 वाले फोन में फ्लेक्सी वाले फीचर्स हैं। ये है iQOO का Z9S और इसके मैं आपको मस्त फीचर्स दिखाता हूँ। हाथ में पकड़ने में स्लिम है, प्रीमियम है और आगे पीछे दोनों ही तरफ भाई कर्व लगा रखा है। पीछे की साइड में वीगन लेदर है, 3D एमोलेड कर्व डिस्प्ले है। ये देखो हमने 4K वीडियो चला दी है। अपने सेगमेंट का सबसे स्लिम है, 3D डिजाइन वाला स्मार्टफोन है। कैमरा भी मुझे काफी इंटरेस्टिंग सा लगा। इसके अंदर स्नैपड्रैगन का 7 Gen 3 लगा रखा है। ये फ्लैगशिप वाली परफॉर्मेंस आपको भाई 25,000 के नीचे दे रहा है। और ऑफ कोर्स BGMI हमने चलाई थी, कोई लैग कोई फ्रेम ड्रॉप नहीं था। आपको धूप में मैसेजिंग करनी है, गेमिंग करनी है, ये सारी चीजें आराम से कर लेता है। ऐसे मजेदार स्मार्टफोन्स की वीडियो आगे भी आती रहेंगी तो फॉलो कर लो।